200 सालों में एक बार ऐसा मनोरम दृश्य देखने के लिए मिलता है। आप देख सकते हैं कि यहाँ चांद के बगल में एक अजगर ऊपर की ओर निकलता हुआ सरसराता हुआ निकल रहा है। आप इसको देखें और एंजॉय करें। ये ऐसा मनोरम दृश्य फिर आपको 200 सालों के बाद ही दिखेगा। धन्यवाद।